अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद हो तुम सारे ठीक हो। सोए देखते हो न फिर से बर्फ पैदा पे ये पूरे जाग स्नो नाल पले वे गाड़ियां भी स्नो नाल पले फोन देख सकते हो। रोड भी पले फोन बर्फ नाल। ये हम देखते हो पीछे आए राह भी बर्फ पैदी पे ये उन लोग को तो से मुर्गी है 10 के ना देखते हैं। Angle but didn't quite bounce as much as he thought he would if it got inside the line quite nicely. Did Glenn Phillips. Quick and plenty quick enough. Chance of an overthrow, but not to be with Phillips following through so far. Yon फिर से निकला जोर नमाज पढ़ लिया ना फिर वापस निकला भी और जो बर्फ पैदी पे ये देख सकते हो। रोड भी पले फोन बर्फ नाल गाड़ियां भी बर्फ नाल पले फोन। The next day. जी हूँ अगले तेले वे हूँ मौसम थोड़ा जा
सही हो ये फिर भी वो जो बलूफ पाई है वे ये मुर्गियां निकाले देखते हो बलूफ ते वजह ने अंदर धके लाए उन निकाल के दे बाहर मुर्गियां धुला गए देखते हो तो भी बनाए फिर आगे पे जो लगने हो मुर्गियां को होने से आगे आए देख सकते हो ये जो लाइफ वो सुबह साफ करके दे या गाजी भी साफ करके दे देख सकते हो और देखो जी ये देखो पे फिर से बाल निकले हैं ये देखो जी ये अंदर बाल ने दुई मुर्गियां ओपे चिन न मुर्गा ये देख सकते हो ये भी अंदर बल गए ये दोनों फिर दो भी आए देखते हो आप उस अंदर जुड़ना पाए जी फिर आ गया लाइक कर लियो शेयर कर लियो सब्सक्राइब कर लियो कमेंट कर लियो और फिर कोई और ले तो इंशाल्लाह मिलता हूँ उस टाइम तक जो फिर अल्लाह हाफिज़।